दोस्तों, दिसंबर के सेकंड वीक में कंपनी नए 10 प्रोडक्ट और लेके आ रही है। 10 प्रोडक्ट पे इतनी तालियां, 9, इतनी तालियां, 8, 7, ओके 10। अब मैं चाहूंगा क्या क्या प्रोडक्ट है, एक एक प्रोडक्ट आता रहेगा और मैं चाहूंगा मेरे साथी बड़े भाई डायरेक्टर मिस्टर मामचंद जी और अमित जी, अनिल जी स्टेज पे आ जाएं। महिपाल सर आप भी आओ, एक एक प्रोडक्ट का फीता काटेंगे और एक एक प्रोडक्ट के बारे में मैं एक एक मिनट में आपको समझाऊंगा। ऐसे प्रोडक्ट हैं तुम्हें नहीं बोलना, बस एक बार प्रोडक्ट बेच देना, प्रोडक्ट खुद बोलेगा। आज तक जो बोला सच बोला आया ना, आज तक जो बोला सच बोला आया ना, तो याद रखना जो 10 प्रोडक्ट आ रहे हैं एक बार बेच देना, प्रोडक्ट खुद बोलेगा। तो प्लीज वेलकम। बच्चों का प्रोडक्ट आ गया, किड्स डॉग। ये वो प्रोडक्ट है जो बच्चों की बीमारियों को, उनके इम्यून सिस्टम को, उनके मानसिक विकास को और उनकी ग्रोथ में दुनिया का नंबर 1 आयुर्वेदिक प्रोडक्ट बनेगा। इतनी तालियां और जोर से। अरे आईटी का जमाना है आजकल। दिसंबर के दूसरे या तीसरे वीक में प्रोडक्ट आपको मिल जाएगा। बहुत ही शानदार प्रोडक्ट है, बहुत डिमांड थी पब्लिक की, सर बच्चों का प्रोडक्ट बनाओ, आया ना। पर मैंने क्या बोला है, क्वांटिटी बढ़ाने में एसएलपीएस बिलीव नहीं रखती, क्वालिटी लाने में रखती है। टाइम लगाऊंगा लेकिन हर प्रोडक्ट रिसर्च R&D डेवलपमेंट पे आएगा। 1.5 साल की रिसर्च के बाद बनाया है। नेक्स्ट, क्लोरोडॉक। ये जो कंपनियां क्लोरोफिल, वीट ग्रास, शीट ग्रास बेच रही है ना, इन सबका बाप है, इनका बाप है। पूरे हिंदुस्तान में किसी ने क्लोरोडॉक प्रोडक्ट नहीं बनाया, पूरे वर्ल्ड में। क्लोरोफिल में अटक गए, कोई वीट ग्रास में अटक गया। हमने क्लोरोफिल भी लिया, वीट ग्रास भी लिया, मोरिंगा भी लिया और 10 इंग्रेडिएंट और लिए। ब्लड को और फेफड़ों को ऐसे साफ कर देगा कि किसी की कितनी भयानक से भयानक बीमारी हो, खत्म हो जाएगी। एक कंपनी है जो क्लोरोफिल पे चलती है, हमने कहा तेरा बाप पकड़, क्लोरोडॉक पकड़, काटे रे, एक ही था, चल ठीक है, तो कट गए सारे। नेक्स्ट प्रोडक्ट, पाइलोडॉक। आजकल पाइल्स की बीमारी बहुत ज्यादा है ना, नमक मिर्च बहुत खाते हो, महाराष्ट्र में बहुत बीमारी है। अरे लोगों का ऑपरेशन होता है, ऑपरेशन नहीं होगा, एसएलपीएस का पाइलोडॉक आ गया है। ओए सुनो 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 सुनो, इस बीमारी पे इतनी ताली बजाओगे तो तुम्हें हो जाएगी। अब देखो कितनी जोर से बजानी है, कितनी जोर से बजानी है। हाँ, नोनी वर्ल्ड का बेस्ट नोनी होगा, वर्ल्ड का बेस्ट नोनी। वो नहीं पानी मिला के नोनी नोनी तो सब करते हैं, पता चला नोनी में ओनी पोनी कुछ भी नहीं है। इस नोनी को पीने के बाद ये अमीनो एसिड का बहुत बड़ा स्रोत होता है और हमारी बॉडी में अमीनो एसिड का बहुत काम होता है। ये एंटी कैंसर भी होता है, एंटी टीबी भी होता है, ट्यूबरक्लोसिस भी होता है, एंटी इन्फेक्शन भी होता है। और हिंदुस्तान का नहीं, वर्ल्ड का बेस्ट नोनी ना हो तो मुझसे आके मिलना, सर आपने जबान दी थी, वर्ल्ड का बेस्ट नोनी मैं तुम्हें दूं। नेक्स्ट, ये साले यूएसए वाले इस गंवार पाठा को एलोवेरा नामक रख के दिया, कंपनी चला ली। एलोवेरा अमेरिका का बेस्ट, अमेरिका का बेस्ट। अबे अमेरिका में तो होता भी नहीं,
कुमार पाटे को एलोवेरा कह के कंपनी चला ली, बोला हमारा एलोवेरा बेस्ट, हमारा एलोवेरा बेस्ट। आ गया तुम्हारा बाप, बताएंगे किसका बेस्ट। आ गया तुम्हारा बाप, करो दर्शन, बताएंगे किसका बेस्ट। दुनिया का नंबर 1 एलोवेरा गारंटी करता है तुम्हारा संजीव कुमार, दुनिया का नंबर 1 तुम्हें दूं। ताली एलोवेरा पे इतनी। तुम्हें पता है कंपनी एलोवेरा बीच के 1000 करोड़ का टर्नओवर करती है मात्र एलोवेरा पे, उसका बाप तुम्हें दे रहा हूं, तो तुम्हारा टर्नओवर तो 2000 करोड़ का हो गया। नेक्स्ट, दुनिया में पहली बार आयुर्वेद का ओरिजिनल प्रोटीन पाउडर, दुनिया में पहली बार जिसमें कोई केमिकल नहीं। विटामिन ए तो गाजर मिलेगी, विटामिन सी तो ऑरेंज मिलेगा। प्योर आयुर्वेद का प्रोटीन पाउडर बनाने वाली आपकी कंपनी बनी है। अब ये खिला देना, बोल देना कि भाई मेडल नहीं आते ना, क्योंकि डुप्लीकेट प्रोटीन खाते हो। एसएलपीएस का खाना भारत को भी ओलंपिक में नंबर 1 बना देंगे। नेक्स्ट, अंग्रेजों भारत छोड़ो, पर तुम साले गौरव चाय छोड़ के गए थे ना, छोड़ के गए थे ना। चाय ने हमारे लोग बर्बाद कर दिए, भूख मार दी, कमजोर कर दिए। अब इनकी चाय छुड़ाएंगे अंग्रेजों की। अंग्रेजों की चाय अंग्रेजों के पास, हिंदुस्तानी चाय हिंदुस्तानी करो। हर्बल टी जो चाय नुकसान देती है, ये चाय बुखार ठीक करेगी, शिद्दत ठीक करेगी, इम्यून सिस्टम को बढ़ाएगी, आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाएगी, टॉक्सिन्स को खत्म करेगी। ये चाय नहीं। अब लोग सुबह चाय का प्याला नहीं, एसएलपीएस की हर्बल टी आने के बाद अमृत का प्याला पिएंगे। अरे ये दुनिया की सबसे बड़ी ताकत है तुलसी, पंच तुलसी ड्रॉप। इतनी ताली होती है इस पे। अरे एक बूंद तुलसी की महक गिलास से 3 दिन तक नहीं जाती। वर्ल्ड की बेस्ट तुलसी ना हो तो मुंह पे कालिक पुतवा लूंगा। वर्ल्ड की बेस्ट तुलसी का चैलेंज कर देना, खोल के चैलेंज कर देना। ये चोली टोली पोली ये जितनी घूम रही है ना, पेम्सी टेम्सी सैमसी जितने भी, चैलेंज कर देना। बोला तुलसी प्योर ये होती है जो कि पानी के ऊपर रहती है, पानी के अंदर नहीं जाती, उसमें केमिकल होते हैं। एक बूंद तुलसी कमाल करती है, 3-4 बूंद की जरूरत नहीं। और तुलसी का मार्केट बहुत बड़ा है, यस और नो। टी का मार्केट बहुत बड़ा है, यस और नो। एलोवेरा का मार्केट बहुत बड़ा है, यस और नो। नोनी का मार्केट बहुत बड़ा है, यस और नो। तो मार्केट भी बड़ा है तो हमें भी तो बड़ा बनाएगा। नेक्स्ट, लो अब सुनो, दिल्ली के पूरे हॉस्पिटल डेंगू हो गया, चिकनगुनिया हो गया, डेंगू हो गया, चिकनगुनिया हो गया, प्लेटलेट खत्म हो गई, प्लेटलेट मर गई, हाय बच्चा मर गया, ये मर गया, वो मर गया। अब अगर कोई एसएलपीएस पे भरोसा करेगा तो ना डेंगू होगा ना चिकनगुनिया होगा, और होगा तो प्लेटलेट खत्म नहीं होगी, कि उन सब बुखारों का पाप आ गया फीविडो। इसका नाम चेंज हो गया प्लेटिडोप। प्लेटलेट्स को बढ़ाने के लिए रातों रात प्लेटलेट बढ़ेंगी। अभी तुम्हारे ये इवेंट मैनेजर साहब हैं, भाई साहब आना थोड़ा सा। क्या हुआ था तुम्हें कुछ दिन पहले? मेरी प्लेटलेट 5000 चली गई थी। कितनी? 30,000। सारा झूठ क्यों बोल रहा है? 5000 चली गई थी। अच्छा, तू मरने वाला था ना? बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा, फिर तू किससे बचा? अपनी प्लेटलेट डॉग एक थी, मतलब इम्यूनॉक्स। सैंपल दिया था इसको, जिंदा लेके आया हूं। रिपोर्ट देख लेना। डॉक्टर बोले खून चढ़ेगा, ये चढ़ेगा। मैंने कहा छोड़ तू, सैंपल प्रोडक्ट आया हुआ है, 3 साल की गारंटी के बाद बना है, खा। और मैं चैलेंज करता हूं, बोल दे डॉक्टर को खून नहीं चढ़ेगा, प्लेटिडोग आ चुका है।
एक और जो आयुर्वेद के इतिहास में कोई माइकल लाल नहीं बना पाया। थायराइड का प्रोडक्ट आयुर्वेद में होता ही नहीं है। लोग कहते थे, हमने 2 साल काम किया इस पे। आज जो कोई माइकल लाल पूरे वर्ल्ड में थायराइड का प्रोडक्ट नहीं बना पाया। कोई कंपनी बोले तो सही थायराइड ठीक करने का प्रोडक्ट है, तुम्हारी कंपनी प्रॉपर थायराइड के लिए प्रोडक्ट लेके आ गई। अरे तुम मुझे ऐसी हिम्मत दो, इस मैनेजमेंट को ऐसी ताकत दो, एक दिन ऐसा आएगा कि दुनिया उठेगी हमारे नाम से और सोएगी हमारे नाम से। ये जो आज तुमने चयन करके दिखाया है ना, मैं क्या बताऊं, मैं जो था, जो करता था, आज जब जयवन छोड़ूंगा इससे 10 गुना होके जाऊंगा। तुम्हारी हिम्मत ने आज मुझे बना दिया। 10 गुना मेहनत होगी, अब दिन रात होगी, क्योंकि तुम लोगों ने वो हिम्मत दी, वो जज्बा। यहां जयवन सक्सेस करके बता दिया कि सर आप आगे बढ़ो, हम आपके साथ। और कोई है भाई? 10 हो गए, 8 दो, अभी 10 ही करते हैं। मैंने क्या कहा, मैं क्वांटिटी पे नहीं क्वालिटी पे बिलीव करता हूं। प्रोडक्ट आएगा तो तुम्हें नहीं बोलना होगा दोस्तों, प्रोडक्ट बोलेगा। या तो आएगा ही नहीं असली बेस में प्रोडक्ट, अगर आएगा तो प्रोडक्ट बोलेगा। तो एक बार सभी नए प्रोडक्ट्स के लिए जोरदार तालियां हो जाए, जोरदार तालियां।